दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से आप ही के चैनल उषा की किरण में। दोस्तों टाटा मोटर्स ने 2020 ऑटो एक्सपो के अंदर आने वाले समय के अंदर जिन गाड़ियों को टाटा मोटर्स जो लॉन्च करेगा BS6 वेरिएंट के अंदर, उनका यहाँ पर डिस्प्ले किया। जैसे कि आप देख सकते हैं टाटा प्राइमा, टाटा विंगर, टाटा ग्रेविटास और टाटा नेक्सॉन जैसी जो गाड़ियां हैं जो कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के अंदर आने वाली हैं, उन सब का यहाँ पर डिस्प्ले कंपनी के द्वारा किया गया। तो हम यही बता देना चाहते हैं आपको इस छोटी सी जानकारी के अंदर कि ये जो गाड़ियां हैं आने वाले समय में यानी कि महीने 2 महीने के अंदर आपके शहर में अवेलेबल होंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं HBX एक SUV गाड़ी है जिसको कि काफ़ी बेहतरीन और अट्रैक्टिव लुक हमें सामने की साइड से देखने के लिए यहाँ पर लगा। फिलहाल इस गाड़ी के बारे में हम बाहरी लुक के बारे में ही बता सकते हैं, क्योंकि गाड़ी के अंदर का जो स्पेसिफिकेशन है या फीचर्स हैं वो यहाँ पर देखने के लिए मुझे नहीं मिले थे, लेकिन मुझे बाहर से ये गाड़ियाँ जो हैं देखने के लिए काफ़ी सुंदर लगी। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसा कि आप जानते हैं टाटा की ओर से लॉन्च होने वाली टाटा शेरा जो कि वाइट कलर के अंदर आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, ये भी काफ़ी खूबसूरत गाड़ी हमें लगी। फिलहाल दोस्तों हम यही अनुमान लगा सकते हैं कि ये जो गाड़ियाँ हैं आने वाले समय में काफ़ी बेहतरीन गाड़ियाँ साबित होंगी। BS6 वेरिएंट के अंदर BS6 इंजन्स के साथ में कंपनी इनको लॉन्च करने वाली है। तो महीने से 2 महीने के अंदर ये गाड़ियाँ आ जाएँगी। टाटा हारियर ऑलरेडी आप देख चुके हैं, उसके अंदर भी कुछ माइनर चेंजेज़ करके यहाँ पर गाड़ी जो है कंपनी इसको लॉन्च करेगी। तो एक छोटी-सी जानकारी थी दोस्तों। और टाटा नेक्सॉन इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो कार है, उसका एक रिव्यू मैं कल डालूँगा दोस्तों, उसको आप सुबह देख सकते हैं मेरे चैनल पर। और उषा की किरण चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि आने वाले कुछ समय के अंदर या कुछ दिनों के अंदर आपको यहाँ पर ऑटो एक्सपो 2020 के विभिन्न प्रकार की गाड़ियों के डिटेल्स में जो रिव्यू है वो देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यही मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये रिव्यू अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे चैनल पर, ताकि आपको आने वाले दिनों में एक से एक अच्छे रिव्यू आपको देखने के लिए मिलें। तो आज के लिए इतना, कल फिर मिलूँगा किसी नए रिव्यू के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।